तो ये एक क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल है कि इसमें हमें बताना है कि फ्रीक्वेंसी इतनी दी गई है हमें और पावर इतनी दी गई है 2 × 10⁻³ वॉट। नंबर डेंसिटी निकालनी है फोटोन की पर यूनिट टाइम के अंदर। तो इसमें फॉर्मूला क्या यूज़ होएगा, n = P H और F। ठीक है, h तो होगा प्लैंक कांस्टेंट, p होगा पावर और n होगा नंबर डेंसिटी और फ्रीक्वेंसी है। तो उसने यहाँ से ध्यान से देखो एक बार कि इसमें पर सेकंड पूछा है, फोटोन पर सेकंड। तो इसमें n के नीचे t लग जाएगा पर यूनिट टाइम के अंदर। ठीक है, तो अगर यहाँ पे फ्रीक्वेंसी है, अब अगर वो फ्रीक्वेंसी ना देता तो वो वेवलेंथ देता। ठीक है, तो ये फ्रीक्वेंसी यहाँ से चेंज हो जाती, n f की जगह हम लिखते c/λ। ठीक है, यहाँ पे स्पीड ऑफ लाइट होती है और पावर ऊपर का ऊपर आ जाता, लेकिन ये दूसरा केस है। तो n/t = पावर कितनी दी गई है हमें, पावर दी गई है 2 × 10⁻³ ठीक है, तो प्लैंक कांस्टेंट 6.6 × 10⁻34। तो इसमें बताना है हमें, हाँ एक और चीज़ रहेगी, फ्रीक्वेंसी 6 × 10⁻14। तो अगर इसको सॉल्व करोगे तो 10⁻14 ऊपर जाएगा, 14 ऊपर प्लस में, तो माइनस प्लस 11 आएगा और यहाँ पे 3, यहाँ पे 1, तो यहाँ पे 11 आएगा 10⁻11 प्लस का। ठीक है, तो ऊपर कुछ नहीं, खाली पावर है और नीचे क्या है 6 × 6 × 3 और नीचे 10⁻34। इसको ऊपर भेजेंगे तो 14 और 7, तो इसमें हाँ इसको हाँ ये आएगा 100 × 10⁻15। ठीक है, तो मैंने ये खोला है कि यहाँ पे 2 10 मैंने हटा लिए, इसमें रख लिए। ठीक है, तो 100 इसलिए आया है यहाँ पे, और इसमें हाँ नीचे 20 रहेगा। ठीक है, तो 20 × 5 और यहाँ पे आंसर आ जाएगा आपका 5 × 10⁻15। हाँ नहीं, ये ऊपर गया ना -34, तो प्लस में जाएगा, ज़्यादा प्लस में है ऊपर। ठीक है, तो ये आंसर आएगा आपका, ये आएगा नंबर डेंसिटी पर यूनिट टाइम के अंदर। तो ये था इसका आंसर। थैंक यू।